जलपरी ऊपर तैर आती है और सुखपूर्वक हाथ जोड़ते हुए लोभनीयता से मुस्कुराती है। उसके सिर पर 2 सेहरे हैं, एक बड़ा और हरियाली का बना, दूसरा मोतियों का छोटा मुकुट जैसा, जिसके नीचे से पारदर्शी मुखपट उतरता है। जलपरी: अरे मेरे जादूगर, तुम? बांध तोड़ने वाला क्रोध से: क्या कर रही थी? जलपरी उसकी ओर लपक जाती है, परंतु उसके पास से तैरकर आगे चली जाती है। मैं देखती रही रात भर तुम्हारे स्वप्न स्वामी, कितने बहाए आंसू मैंने और इकट्ठे किए चांदी के प्यालों में। तुम्हारी मृदु बातों के बिना वे पूरे भर गए। ताली बजाकर तथा बाहें खोलकर फिर से उसकी ओर लपक जाती है और फिर से उसके पास ही से निकल जाती है। सिक्का एक डाल कर देखो, उठेगी उनकी बाढ़, जोर से हंसती है बांध तोड़ने वाला व्यंग्य से। क्या इस दलदल में भी प्यार पालते हैं सिक्कों से? जलपरी उसके निकट आती है, पर वह झटके से दूसरी ओर मुंह फेर लेकर पानी का तूफान उठाता है। जा बैठ उस मछुए पर, यह जलपरी का धर्म है। केकड़े व मछलियों से तू कर उसकी रक्षा, न खाए उसे कोई और प्यार से कर ले बात। जलपरी तैर कर पास आकर और उसके हाथ थामकर उसकी आंखों में देखती है। इतनी जल्दी क्रोध आया? चतुरता से: एक बात है मेरी जान जो मुझको है पता। धीमे से हंसती है, वह घबराने लगता है। इतनी देर तुमको क्यों लगी? उस चक्की वाले की कन्या को तुमने पसंद किया, फिर जल की राजकुमारी तुम्हारे दिल में न रही। शिशिर की लंबी रातें, कन्या की सुंदर आंखें, तभी तो इनके इतने ठाकुर उसके लिए आभूषण लेकर आते। उंगली के संकेत से उसको डांटते हुए हंसती है। अच्छी तरह पता है तुम्हारा यह स्वभाव, पर मैं क्षमा करती हूँ, मैं तुमसे प्यार करती हूँ। विनोद पूर्वक उत्साह से: एक पूरा लंबा पल रहूंगी तुम्हारी वफादार, पूरे 1 मिनट तक रहूंगी मैं विनम्र व स्नेही, जल में डुबाकर विश्वासघात। इस जल पर एक पहर तक भी कोई निशान रहेगा ना तुम्हारे धोखे और मेरे रूठने का। बांध तोड़ने वाला: झटके से दोनों हाथ उसकी ओर बढ़ाता है। अच्छा है, बन गई है बात, उठे तूफान के ऊपर। जलपरी उसके हाथ पकड़कर तीव्रता से मंडराने लगती है। तूफान पर उछलकर, पीले रेत पर चलकर, मोतियों का सेहरा पहनकर मैं नाचूंगी मस्ती में, आहा हा आहा हा आहा। पानी उछालते हुए मस्ती में चिल्लाते हैं, पानी तटों से टकराता है, सरपत हिलने लगते हैं और पक्षियों के झुंड ऊपर उड़ जाते हैं। जलराज झील के मध्य में ऊपर निकलता है। वह सफ़ेद बालों वाला बूढ़ा है। उसके बाल और सफ़ेद दाढ़ी कमर तक लंबे हैं, उनमें कुछ दलदल के पौधे फंसे हैं। उसके कपड़े गाद के रंग के हैं, सिर पर सेहरा है। उसका स्वर धीमा किंतु भारी है। हमारे जल की शांति कौन भग्न करता है? कौन भंग करता है, भग्न करता है? जलपरी और उसका प्रेमी रुककर एक दूसरे से हटकर भाग पड़ते हैं। शर्म आनी चाहिए तुम्हें बच्ची, जल की राजकुमारी नाच रही है अजनबी के साथ, लज्जा की बात है।
जलपरी, पिताजी अजनबी नहीं है, तुमने नहीं पहचाना, बांध तोड़ने वाला है यह तो। जलराज, हाँ पता है, जलवंश का है यह, यद्यपि अपना नहीं है, चालाक धोखेबाज। वसंत में यह मस्ती करता है, खेलता तोड़ता है, झील से उड़ाकर फेंकता है वह शानदार सेहरा जो साल भर में जलपरियां बटती है। डरा फिर देता है शांत और चौकस पक्षियों को, नमक के पेड़ की जड़ में धरती काटता, बेचारे पोते चारता। उन अनाथों के द्वीपों में पानी तो ऐसे ही फेंक देता है, फिर मेरे सीधे तट बर्बाद करता है, मेरा बुढ़ापा शांति विहीन बनाता है। और गर्मियों में यह कहाँ रहता है? और गर्मियों में यह कहाँ रहता है? कंजूसी से जब सूरज पानी पीता है, मेरे इस पात्र से प्यासे गिद्ध की भांति सरपत झुक जाता है जब प्यास से। सूखे तटों पर रहकर जब सूखे सिर झुकाती है गर्म जल तक मरती हुई कुमुदनियां, तब यह कहाँ रहता है? इस भाषण के दौरान बांध तोड़ने वाला चुपके से जलपरी को फिर से संकेत दे रहा है, उसके साथ वन के झरने के द्वारा भाग जाने के लिए। बांध तोड़ने वाला छुपी हुई मुस्कान से, तब सागर में रहता हूँ दादा, तब महासागर को होती है मेरी सहायता की आवश्यकता, ताकि उसके भी पात्रों को सूरज न पी जाए। सागर का राजा जब बुलाए तो अवश्य बात माननी होती है। यही होती है सेवा, तुम तो स्वयं जानते हो। जलराज, हाँ सागर में रहते हो तब, और यदि शरद की बरसात मेरी पुरानी मित्र मेरी सहायता नहीं करती तो भाव के साथ मैं नष्ट हो जाता। बांध तोड़ने वाला चुपके से जल के अंदर छुप जाता है। जलपरी, भाव नहीं नष्ट होता है बाबू, उससे फिर जल बन जाता है। जलराज, बड़ी तू होशियार है, जा फटाफट नीचे, बहुत हुआ बक-बक। जलपरी, जाती हूँ बापू, वह तो गया है अब यहाँ से, बस उजली हरियाली में थोड़ी कंघी कर लेती हूँ। कमर पर टांगी हुई सीपी की बनी कंघी लेकर तट पर उगी हरियाली संवारने लगती है। जलराज, ठीक है करो, मुझे खुद को अच्छा लगता है जब सब सुव्यवस्था में हो। मैं इधर ही कर लेता हूँ प्रतीक्षा, कर लो आराम से पूरा। कुमुदनियाँ भी ठीक करो, बराबर फैलती जाएं, और हरियाली की यह चादर जोड़ दो जो उस आवारे ने गड़बड़ की है। जलपरी, ठीक है बापू। जलराज जलपरी का काम देखते देखते सरपत में आराम से लेट जाता है। धीरे धीरे उसको नींद आ जाती है। बांध तोड़ने वाला ऊपर निकलकर धीमे से जलपरी से, छिपलो नम्रा के पेड़ के पीछे। जलपरी जलराज को मुड़कर देखते हुए छिप जाती है। चल मेरे साथ, जहाँ प्रबल प्रवाह है, हम जल की तीव्र गति से तोड़ेंगे बांध और डुबा देंगे उस चक्की वाले की कन्या को। जलपरी का हाथ पकड़कर उसके साथ तीव्रता से झील को पार करने लगता है। उस पार पहुंचने से थोड़ा पहले जलपरी चीखकर रुक जाती है। जलपरी, हाय मैं डूबे हुए बांझ में फंस गई।
जलराज जाग जाता है, उनका रास्ता काटने के लिए लपक जाता है और जलपरी को पकड़ लेता है। जलराज, अच्छा ऐसा? मक्कार कहीं का। तेरे जलपरियों का होश उड़ाने की करूँगा मैं शिकायत तेरी माँ से। पहाड़ों की बर्फीली आंधी से वह देखेगी मुझे। बांध तोड़ने वाला जोर से हंसते हुए, पर्याप्त मेरी मस्ती तब हो चुकेगी, हे जलपरी आंसू बहाती जाना। जंगली झरने में कूदकर अदृश्य हो जाता है। जलराज जलपरी से, तू नीचे जा और पूर्णिमा की 3 रातों तक मत आना ऊपर। जलपरी विरोध से, कब से होने लगी जलपरियां इस झील में दासियां? स्वतंत्र हूँ मैं जल की भांति। जलराज, मेरे इस राज्य में जल भी तटों तक ही सीमित रहता है, जा नीचे। जलपरी, नहीं। जलराज, नहीं, फिर मोतियों का यह सहरा दे देना इधर। जलपरी, नहीं, सागर के राजकुमार का उपहार है यह। जलराज, पहनने का अवसर अब नहीं मिलेगा। मेरा आदेश न मानने के लिए ले जाएगा तुझे चट्टान में रहने वाला। जलपरी आतंक से, नहीं प्रिय बाबूजी, मैं मानूंगी आदेश। जलराज, तो जल के नीचे जा। जलपरी धीरे धीरे जल के अंदर उतरते हुए, बस जा रही हूँ, मछेरे से तो खेल सकती हूँ ना। जलराज, हाँ खेल जितनी इच्छा। जलपरी कंधों तक जल में उतरकर जलराज को देखते हुए करुणाकारी प्रकार से मुस्कुराती है। तुम भी विचित्र हो बेटी, तुम्हारा ही भला मैं सोचता हूँ, वह बस तुम्हें बर्बाद कर देता, झरने के उस पथरीले तल पर खींचकर यह घोरा तन घायल कर देता और फिर अकेली छोड़ता किसी सूखी जगह पर। जलपरी, मगर वह सुंदर है। जलराज फिर से शुरू। जलपरी, नहीं नहीं नहीं, मैं जा रही हूँ, डूब जाती है। जलराज ऊपर देखते हुए, वसंत की धूप तीव्र हो रही है, दम घुटता है, मैं भी ठंडा हो लूँ। स्वयं भी जल में उतरता है।